मेरे प्यारे राहुल जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। नजर से दूर है फिर भी फिजा में शामिल है, कि नजर से दूर है फिर भी फिजा में शामिल है। तेरे प्यार की खुशबू हवा में शामिल है। हम चाहकर भी तेरे पास आ नहीं सकते, कि हम चाहकर भी तेरे पास आ नहीं सकते। दूर आकर भी मेरी वफा में शामिल है।